ओके फ्रेंड्स, तो आज के इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि सैमसंग के मोबाइल में प्ले स्टोर से कोई सा भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं हो रहा है। कुछ इस तरह से लिखा आ रहा है, कांट इंस्टॉल व्हाट्सएप मैसेंजर, कांट डाउनलोड फेसबुक मैसेंजर। किसी भी प्रॉब्लम की वजह से प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो उसे फिक्स कैसे करेंगे? देखिए, मेरे फ़ोन में भी सेम प्रॉब्लम आ रहा था, पर मैंने जो है वो उसे फाइनली फिक्स कर लिया है। और अब कोई सा भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने पर बेसिकली एप्लीकेशन डाउनलोड हो रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो इसे फिक्स करने के लिए सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कीजिएगा, नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिए और ऐप्स या एप्लीकेशन करके ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। फर्स्ट नंबर पर ऐप मैनेजमेंट, मे बी आपके फ़ोन में ये ऐप मैनेजर करके भी हो सकता है, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिएगा और प्ले स्टोर एप्लीकेशन ढूंढकर उस पर क्लिक कीजिएगा। फिर कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। एक और तरीके से डायरेक्टली आप यहाँ पर आ सकते हैं, तो प्ले स्टोर एप्लीकेशन पर टैप करके होल्ड कीजिएगा, तो लेफ्ट साइड में एप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन का आइकन दिखेगा, तो इस पर क्लिक कीजिएगा, तो आप सेम पेज पे आ जाओगे। मिडल में फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। फिर नीचे से एक पॉपअप आएगा, रेड कलर में फोर्स स्टॉप लिखा रहेगा, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। स्टोरेज यूसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे नीचे में क्लियर कैच लिखा रहेगा, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। साथ ही साथ क्लियर डाटा पर क्लिक करते ही नीचे से एक पॉपअप आएगा और डिलीट का ऑप्शन राइट साइड में लिखा हुआ मिलेगा, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। इतना कुछ करने के बाद फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कीजिएगा। फिर प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है और आप कोई सा भी एप्लीकेशन जो है वो यहां से डाउनलोड करोगे, तो बेसिकली एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो दोस्तों, सैमसंग के कोई सा भी मोबाइल में प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो इन्हीं कुछ स्टेप्स को फॉलो करके आप इसे फिक्स कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।